औरत सिरीज पर मैंने कुछ कविताएं लिखी हैं, पेश करते हूँ पहली कविताँ वह औरत तमाम पीडाओं और दुखों को पकड़ती नहीं है मेरी तरह उड़ा देती है सारी पिडाएं जैसे कोई चिडिया हो आंगन की वह औरत तमाम पीडाओं और दुखों को पकड़ती नहीं है मेरी तरह उड़ा देती है सारी पिडाएं जैसे कोई चिडिया हो आंगन की आसुओं से गिर्ती बूंदों में टिम्टिमाते हैं तारे जुगनूओं की तरह जो चूले की आज पर और चमक उठते हैं उसकी हांडी से खत बदाते भात की सोंधी गंद टकराती है मेरी खिडकी से और फैल जाती है पूरे कमरे और देश में उसका मरत महुए से सराबोर देखता है उसे जैसे कोई गिद हो वह औरत उसकी आखों में बैठे गिद को जपटने नहीं देती दे की कसावट को ढाक कर मगन हो जाती है भात की सोंधी कंद में दे की कसावट को ढाक कर मगन हो जाती है भात की सोंधी कंद में दूसरी कविता ये बसंत नहीं गर्मी की तप्ती दुपहरी है वह औरत औरत नहीं लोहा है जिसके सर पर तगाडी है लोहे की जिसके इस्तन से चिपका है शिशू पी रहा है चुक चुक पिघलता लोहा औरत औरत नहीं लोहा है जिसके सर पर तगाडी है लोहे की जिसके स्तन से चिपका है शिशू पी रहा है चुक चुक पिघलता लोहा औरत जानती है पेड भर भात के लिए उसे निकलना होगा भोर में और तपना होगा लोहे की तरह दिन चड़े जब उसकी देह ठक कर पक चुकी होगी उतारेगी ठकान उसी नदी में जो तप रही होगी धीरे धीरे इन दिनों औरत भूल चुकी है नमक का स्वाद नमक उसकी हथेली पर है तीसरी कविता उस गली पर मैं खड़ी हूँ जहां से मेरे घर की चछट साफ नजर आती है और गली के इसी मोड पे खड़ी है वह जिसके सर पर चछट नहीं है और नहीं उसके हिस्से की जमीन उसके हिस्से एक गुलमोर का पेर जरूर है उसके हिस्से एक गुलमोर का पेर जरूर है जिसके नीचे उसका रैन बसे रा पत्थरों से बने चूले के ऊपर चड़ी है एक पिछकी हुई अलमुनियम की देख्छी वह डरती नहीं है गर्मी के इन खौफनाग दो भरों से और नहीं काली अंधियारी रातों से वह जानती है हर दिन उसकी मुठी में एक सुबह होती है और गुलमोर के धेर सारे फूल भी अपनी सारी के भीतर हसिया खोच कर जूडे में सजा लेती है गुलमोर और खनकती हसी के साथ मुझे ऐसे ताकती है जैसे मैं उसकी हसी छीन लेना चाहती हूँ और चुनवा देना चाहती हूँ किसी किले में मैं उसकी हसी छीन लेना चाहती हूँ और चुनवा देना चाहती हूँ किसी किले में